हेलो गाइस, ये सैमसंग की किट है। इसमें पावर सप्लाई ओके थी, 110 वोल्ट और 14 वोल्ट की सप्लाई ओके थी, लेकिन ड्राइवर ट्रांसफार्मर वोल्टेज नहीं पहुंच पा रहे थे। इसका कारण यहाँ पर एक डायोड ओपन मिला है जिसका नंबर है D809 4007। ये ओपन था, इसको बदल देने से ये बीमारी दूर हो जाएगी। इसके बाद भी नहीं हो तो EST के बगल में ये जो आउटपुट ट्रांजिस्टर रहता है उसके बगल में नीले रंग का PF कंडेंसर रहता है, ये भी फट जाने से ऐसी ही इसी तरह सेट नहीं ऑन होता है। धन्यवाद।